हाय फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जो है मैं बात करूंगा इनको स्प्रे गन मशीन के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये वाला जो अपना स्प्रे गन मशीन है, इसका जो प्राइस है फ्रेंड्स 2833 है, जिस पे जो है हम लोग 40% का जो है डिस्काउंट भी दे रहे हैं। सो आप मेरा चैनल का नाम तो जानते ही, AK ट्रेडर टेक, और यहाँ पे जो है हम लोग नंबर भी डाल देते हैं अपनी डिस्क्रिप्शन में। सो फ्रेंड्स, यहाँ से जो है काफ़ी आसानी से जो है आप ऑर्डर बुक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ये रहा ये मशीन, और फ्रेंड्स ये जो है काफ़ी इजी टू यूज़ भी होता है। जैसे कि आप इसका लुक देख सकते हैं, काफ़ी सिंपल लुक्स है। पहले जो है अपना एक मशीन आता था PSG करके, प्लेनेट पावर का। सो उसमें जो है हमें एडिशनली जो है कैरी करके रखना पड़ता था, और एक वैक्यूम पाइप की मदद से जो है वो स्प्रे करता था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है ऐसा कोई झंझट नहीं है, ये काफ़ी ईजी टू यूज़ है, और हाथ में पकड़ के हम आराम से, यहाँ पे जो है ट्रिगर भी है, और इसमें जो है कॉपर नोजल है फ्रेंड्स, और यहाँ पे जो है 3 स्टेप नोजल है, इससे एडजस्ट करके जो है हम काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो लॉन्ग वीडियो है मैं